तो वे लोग जो कि सुबह उठते ही जिन्हें बहुत ज्यादा छींकें आने लगती हैं, लेकिन ये छींकें एक्यूट नहीं है, बहुत सारा आपने ट्रीटमेंट करवा लिया है, बहुत ज्यादा समय हो चुका है, लेकिन आपकी वो जो छींकें हैं वो ठीक नहीं हो रही हैं। छींक के साथ साथ अब आपको बलगम बनने की शिकायत हो गई है। बलगम के साथ साथ चूंकि केस बहुत पुराना हो चुका है, डेविएटेड नेजल सेप्टम मिलेगा, DNS जिसे कहा जाता है, नाक की हड्डी टेढ़ी हो गई है, हल्के पीले कलर का, हरे कलर का इस तरह का बलगम निकलता है। आंखों में उसे बहुत ज्यादा जलन पड़ने वाली है, आंखों में दर्द होगा। यदि हम इसकी पोटेंसी की बात करते हैं, ये आपको 30 पोटेंसी में ही देना चाहिए, और 30 पोटेंसी की 2-2 बूंद दिन में 3 बार या 4-4 बूंद दिन में 3 बार मरीज के लक्षणों के आधार पर हमें उनको देना चाहिए। धीरे धीरे अंतर आएगा, एकदम से अंतर आने की उम्मीद ना करें।